अल्लाह ने कितने एंटीबायोटिक और वो स्टीराइड और लाइफ सेविंग डॉक्टर साहब वही तो मैं कह रही हूँ ना कि देखिए अब मुझे अगर मैं एलोपैथी हूँ, मैंने जो किताबें पढ़ी हैं, जितना मुझे इल्म है मैं आपको उतना ही दूंगी, राइट। मैं इससे ज्यादा नहीं जान सकती। फिर दूसरा जो आपके पास इल्म है आप वो देंगे। देखिए पार्टीज भी हैं, वो हमारे वो क्या कहते हैं कि वो बने हुए हैं, कुछ लिमिट्स हैं हर एक चीज की, और हर बंदे की जितना उसके पास नॉलेज है वो उतना ही देता है। मैं वही कह रही हूँ सर कि जब तक हमारे पास वो वसीला नहीं था या हमारे पास नेचुरोपैथी के डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं थे, तब तक हमें इन चीजों का आइडिया नहीं था। अब जिन लोगों को आइडिया हो रहा है नेचुरोपैथी की बुनियाद पता है कब रखीगी, कब से आई है? सर जब कुरान आया, जब कुरान आया, जब तिब्बे नबवी आई, तिब्बे कुरानी हुई, साथ साथ चलता आ रहा है। लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपको बताऊं कि मुझे सिर्फ एलोपैथी के बाद जो मुझे पता थी ना कि देसी दवाइयां क्या होती हैं, मुझे था होम्योपैथी। बस मुझे होम्योपैथी के अलावा नेचुरोपैथी भी हो सकती है मुझे आइडिया नहीं था। मैंने आहिस्ता आहिस्ता जैसे इसके बारे में आपसे सुना और एक दो नेचुरोपैथी डॉक्टर के इंटरव्यूज देखे, तब मुझे ये रियलाइज हुआ कि हाँ पूरी दुनिया में ना, सुने, पूरी दुनिया में इस वक्त नेचुरोपैथिक डॉक्टर जो है वो बड़ी स्पीडली बन रहे हैं, पढ़ रहे हैं उसको, बिल्कुल। और पूरी दुनिया में इसकी बकायदा डिग्रियां बनी हुई हैं, उसको ND नेचुरोपैथिक डॉक्टर कहते हैं। इसीलिए मैं डिटेल आप गूगल पे जाएं, सर्च पे जाएं, वहां सर्च करें ना ND या नेचुरोपैथिक डॉक्टर, इसके एडमिशन, इसकी क्लासें, इसका स्कोप सारा देखें। हमारे बच्चों को तो सिर्फ एक MBBS का पढ़ा हुआ है, दिन रात पढ़ के MBBS बन गए, FCPS कर लिया, प्रोफेसर हो गए। जी जी। अपना इलाज नहीं कर सकते ना, अपने माँ बाप का कर सकते नहीं, तो बाकियों का की करना। देखिए बात करने का मकसद तो वही था। आई थिंक आपको भी समझ आ गया होगा और सुनने वालों को भी समझ आ गया होगा। खैर लेट इट गो। अच्छा मुझे ये बताएं सर कि जो अभी नॉर्मली कहते हैं कि जो जिनको अगर सांस का प्रॉब्लम आ जाए, चाहे वो कॉज उसकी दमा की हो या कुछ हार्ट पेशेंट भी हैं जिनको फिर सांस का प्रॉब्लम होता है, अच्छा वो वर्जिश कर सकते हैं? वर्जिश उनके लिए हार्मफुल तो नहीं है? जिम ज्वाइन करना और वर्जिश वगैरह हर काम, जब ये जिम नहीं थे तो वर्जिश नहीं होती थी डेफिनेटली। हमने जिम क्या होता है? जिम में जाओ, AC चल रहा होता है, सेंट्रल एयर कंडीशन चल रहे हैं और जिम कर रहे हैं हम। एनवायरनमेंट कैसा है? एनवायरनमेंट कैसा है? आप क्या सजेस्ट करते हैं? क्या एक्सरसाइज? ओपन एयर में जाओ, ओपन एयर में जाओ, वहां जाके वॉक करो, एक्सरसाइज करो। ठीक है, वॉक और एक्सरसाइज। कुछ भी नहीं हो सकता ना, कुछ भी नहीं हो सकता तो तानिया 40 मिनट पैर नंगे करके जमीन के उत्ते बैठे रहो, 0 वोल्ट कर लो, जड़ी मैं समझाना कर लो, वो भी बहुत अच्छा जी। ठीक है, तो बहुत सारे मसले तो जान चुके। अच्छा डॉक्टर साहब एक लास्ट क्वेश्चन आपसे मैं पूछना चाहूंगी, आप हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को क्या मैसेज देना चाहेंगे कि हम अपने जो फेफड़े हैं ना, क्योंकि देखिए फेफड़े ऐसी चीज है जिससे आपने सांस भी लेना है, आप बीमारियों से बच सकते हैं, जैसे कि फ्लू अगर आपको इस तरह का, जैसे मेरा भी पहले मैं पूछने भी वाली थी आपसे कि लेट्स अभी समटाइम्स ऐसा होता है आपको फ्लू नहीं होता, मींस फ्लू होता है बट आपका बहता नहीं है, सर भारी हो जाता है, जमा जमा रहता है, बहता नहीं है। देखिए मैं कौम को ये समझाना चाह रहा हूँ कि जब आपकी बलगमी रतूबात मिद्दे में बनती है ना, तो यहाँ से ये जाती है यहाँ दिमाग में, और दिमाग में जब वो ज्यादा भर जाता है तो वहां से ड्रेन आउट होती है, यहाँ से निकल रही है, बह रही है। खुदा का नाम है, इसको बहने दो। 1 दिन 2 दिन, जो जब हम छोटे थे तो हमारी माएं हमें रुमाल दिया करती थी, हर बंदे की जेब में रुमाल होता था, ठीक है। जिसकी मंगनी होती थी ना उस दौर में, उसकी मंगेतर जो है वो उसको रुमाल के ऊपर कुछ लिख के और फूल बना के कढ़ाई करके वो उसको भेजा करती थी। दूल्हे के हाथ में रुमाल होता था, जेब में रुमाल होता था। हम बच्चे थे, स्कूल जा रहे होते थे तो हमारी शर्ट के साथ ही हमारी पैंट के साथ रुमाल जो है ना माओ ने वो हैंग किया होता था। वो बहुत अच्छा दौर था। और उसकी जगह पे फिर आगे चले, आसानी होगी, टिश्यू आ गए, तो यार अपने पास टिश्यू का डब्बा रखो, और वो बह रहा है तो उसको बहने दो, उसको बहने दो, नहीं दोगे तो ये सारी मसले बदाम आएंगे। जो बहुत मोर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे बनता है कि समटाइम्स होता है किसी को फ्लू हो गया, हम कहते हैं भाई तुम प्लीज दूर होके बैठे, तुम्हारे जर्म्स लग सकते हैं। नहीं ऐसे नहीं होता है, ये बिल्कुल नहीं होता, इसका कुछ भी नहीं होता। आपको बताऊं, ये फिर बात लंबी हो जाएगी, हम शॉर्ट करते हैं इसको, फिर किसी वक्त रखेंगे। ये जब हम छींक मारते हैं, छींक, तो इसमें ऐसे अच्छे, जिसको आप जर्म्स टाइप कहते हैं, ऐसे निकलते हैं, और दूसरे जो उस क्लाइमेट में जो लोग बैठे होते हैं उनके लिए कितने फायदेमंद होते हैं हमें पता नहीं। डॉक्टर साहब अब यहाँ पे मतलब कि
एक दूसरे के मुंह के ऊपर छींक के मारनी शुरू नहीं नहीं, ऐसे नहीं बात है, मैं वैसे बता रहा हूँ I कि think अगर ये किसी तो- I think आप ये तो देखिए बड़े कोरोना bad manners की कोरोना आदत के है। दौरान मुंह पे छींक नहीं मारनी ना। अगर मैं यहाँ बैठा छींकता अगर हूँ हम- तो मैंने ये हाँ। किया तो मेरे उसमें से एक वो ब्रीक पानी सा निकलता है, फुहार सी ब्रीक से निकलती है। आप दूर बैठे हैं, इतना कोई इशू नहीं, अगर लेकिन किसी को एनवायरमेंट पानी की छींटे पड़ जाएं तो लड़ने की जरूरत नहीं है। नहीं, उसके अलावा आप देखिए कोरोना में एक बंदा छींक मारता था तो पूरा बहुत शॉपिंग ज्यादा। मॉल खाली हो जाता था। हाँ जी। क्या था वो? हाँ, ठीक है, ठीक है, मतलब कि ये आपको जम्मू से फितरत और नेचर के करीब आ जाए सर। जोक्स अपार्ट, लेकिन ये बैक आपके टू लिए नेचर, हाँ, बैक टू नेचर। हर बीमारी आपकी ठीक हो सकती है, हर मसला आपका हल हो सकता है। नेचुरोपैथिक की तरफ आ जाएं और नेचुरोपैथिक तरीका इलाज अपनाएं, बीमारियों को भगाएं, सेहत और तंदुरुस्ती जो है उसकी राह पे वापस गामजन हो जाएंगे। आपकी जिंदगी जो उसकी लाइफ क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो इतनी अच्छी हेल्दी हो जाएगी, आपको किसी प्रॉब्लम की जरूरत नहीं। फिर बताइए मुझे, ये जो कहते हैं एलर्जी परफ्यूम से, फलां से, वो पोलन एलर्जी और दीगर ये वो, इलाज करा के देखें नेचुरोपैथी से, उसके बाद अगर कुछ हो जाए तो मैं इधर बैठा हूँ, फिर बताइए किधर गया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नेक्स्ट आपको कोई भी इश्यू हो तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं, लेकिन इसके अलावा अगर आपको ट्रस्ट नहीं है किसी एलोपैथी पे या किसी नेचुरोपैथी पे, आप नहीं करना चाह रहे, आपके पास कुरान पाक तो मौजूद है ना, उसमें तो आप हर बीमारी का इलाज लिखा हुआ है, आप उसमें से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। सो जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, बैक टू नेचर। थैंक यू सो मच।